hard. Yeah. तो सॉलिड स्टेट में हम लोगों ने आज हम लोगों को क्या पढ़ना है, आज हम लोगों को पढ़ना है पैकिंग कैसे होती है कल्स की। हम लोग देख लिया कि यूनिट सेल क्या होता है, क्रिस्टल लैटिस क्या होता है, पैकिंग पे बात करते हैं। ठीक है, पैकिंग ऑफ एटम्स इन सॉलिड्स। सॉलिड्स आर हार्ड एंड इनकंप्रेसिबल एज देयर कॉन्स्टिट्यूएंट एटम्स आर क्लोजली पैक्ड। The close packing of atoms in three dimensions results in different types of packing: simple cubic packing, hexagonal close packing, and cubic close packing. Let's see how each of these is structured. In a one-dimensional arrangement, atoms of solids can be arranged only in one possible way, as a simple row. In this arrangement, each atom is in contact with two other atoms. The number of nearest atoms in contact with an individual atom is known as its coordination number. Thus, in a one-dimensional close packing, the coordination number of the atoms involved is 2. Iska coordination number 2, isme to koi doubt hai nahi. One dimensional hai. Ye atom ke agal bagal do atom hai, to iska coordination number kitna ho jayega? 2 ho jayega. कॉर्नर वाले को छोड़ दे तो। There are two possible ways to arrange a second layer of atoms on this one-dimensional arrangement to get a two-dimensional arrangement. Let's see what they are. चलो। One way to arrange the second layer is by placing the atoms exactly above the atoms in the lower layer. So, if we name the arrangement of atoms in the first row to be type A, since the second row is exactly similar to the first one, it is also called type A. When more rows are arranged in a similar pattern, it results in the formation of AAA type of packing. देखो इसको AAA type of packing क्यों कर रहे हैं? पहला layer का नाम रख दिया A, दूसरा layer भी पहले layer जैसा ही है ना? दूसरा लेयर पहले लेयर जैसा है, इसलिए इसका भी नाम रख दिया ए। दूसरा लेयर भी सेम है, इसलिए इस पैकिंग को हम क्या बोलते हैं? ए ए ए टाइप पैकिंग। तीन बार ए बोलोगे, डैश डॉट डॉट कर दोगे, ये क्या है? ए ए ए टाइप पैकिंग, जिसको स्क्वायर पैकिंग भी बोलते हैं। और इसका कोऑर्डिनेशन सिंपल आप यहाँ पे देख सकते हैं, रेड बॉल सेंटर पे, येलो येलो बॉल कॉर्नर पे है। यानी किसी भी बीच वाले बॉल को आप देखोगे तो इसका कोऑर्डिनेशन क्या पॉसिबल होगा? 4 क्या एज कर सकते हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम 4 कोऑर्डिनेशन नंबर होंगे। कॉर्नर वाले आइटम को हम नहीं चेक करते, कॉर्नर वाले का तो पॉसिबिलिटी है नहीं। मान लो और आगे आइटम ऐड करते तो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर भी 4 हो जाएगा। कोऑर्डिनेशन नंबर इज 4 एज ईच एटम इज इन क्लोज कांटेक्ट विद 4 अदर एटम्स। अ स्क्वायर इज ऑब्टेंड व्हेन वी जॉइन द सेंटर्स ऑफ द 4 नेबरिंग एटम्स। थस द पैकिंग इज नोन एज स्क्वायर क्लोज पैकिंग। Another way to arrange the second layer is by placing the atoms in the depressions of atoms of the first layer. The arrangement of atoms in the first row is of the A type. But since that of the second row is not exactly similar to the first one, it is called as type B. When more rows are arranged in a similar pattern, it results in the formation of ABAB type of packing. यहाँ पे देखो बेटा। One way to arrange the second layer is by placing the atoms exactly above the atoms in the lower layer. So, if we name the arrangement of atoms in the first row to be type A, since the second row is exactly similar to the first one, it is also called type A. When more rows are arranged in a similar pattern, it results in the formation of AAA type of packing. The coordination number is 4, as each atom is in close contact with 4 other atoms. A square is obtained when we join the centers of the 4 neighboring atoms. Thus, the packing is known as square close packing. Another way to arrange the second layer is by placing the atoms
in the depressions of atoms of the first layer. The arrangement of atoms in the first row is of the A type. But since that of the second row is not exactly similar to the first one, it is called as type B. When more rows are arranged in a similar pattern. तो ये दूसरी तरह की पैकिंग है बेटा. पहले हमने देखा कि A A A type की पैकिंग है, जहाँ सभी पहला रो, दूसरे रो, तीसरे रो आपस में क्या है, just similar to. लेकिन यहाँ पे आप देखो क्या है, पहला रो दूसरे रो के जस्ट सिमिलर नहीं है, थोड़ा सा डिफर है, वॉल थोड़ा सा इधर शिफ्ट है, पिंक कलर का है. पिंक कलर होने से मतलब नहीं है, पोजीशन थोड़ा सा वेरी कर रहा है. तो पहले वाले पोजीशन का नाम ए दे दिया, दूसरे वाले का बी. तो इस पैकिंग को क्या बोल दिया, ए बी टाइप पैकिंग. ठीक है, अब इस पैकिंग में आप ध्यान दो कोऑर्डिनेशन नंबर कितने होंगे आपके. तो आप ध्यान से देखोगे किसी भी बॉल को आप लोगे तो आपको 6 कोऑर्डिनेशन नंबर दिखेंगे. मान लो इस बॉल को मैंने सेलेक्ट किया, ठीक है, एक ये हो गया, दो ये हो गया, 3, 4, 5, 6, ये क्या हो गया, इसके 6 कोऑर्डिनेशन नंबर हो गए ए बी टाइप पैकिंग में. क्यों, आप देख सकते हो कि ये 6 बॉल जो है टच कर रहे हैं सेंटर वाले बॉल को, अपोजिटली टच कर रहे हैं. तो कोऑर्डिनेशन नंबर का डिफिनेशन क्या है कि डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद अनदर नंबर ऑफ एटम, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद अनदर एटम इज द कोऑर्डिनेशन नंबर. क्लियर, ओके. It results in the formation of ABAB type of packing. Here, each atom is in close contact of 6 other atoms, and so its coordination number is 6. A hexagon is obtained when we join the centers of the 6 neighboring atoms. Thus, the packing is known as hexagonal close packing. इसको हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग क्यों बोल रहे हैं एबीएबी टाइप को, क्योंकि एक देखो एक सेंटर पे एटम है और चारों तरफ 6 है, एक हेक्सागोनल लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, जैसे बेंजीन में होता है 6 कॉर्नर, तो ऐसे यहां भी बन रहा है ना, इसलिए इसको बोलते हैं हेक्सागोन क्लोज पैकिंग. टू टाइप्स ऑफ वॉइड्स आर प्रेजेंट इन द हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग. वन विद इट्स एपेक्स पॉइंटिंग अपवर्ड्स एंड द अदर with its apex pointing downwards. देखो ये voids क्या होता है? Voids होता है खाली स्पेस को. यदि हम बॉल्स को आपस में सटा के रख रहे हैं तो बॉल तो स्पेयर है, और स्पेयर होने के बावजूद क्या होगा, कुछ ना कुछ एम्प्टी स्पेस तो रहेगा कॉन्टेक्ट में, उसी बोलते हैं voids. Void means एम्प्टी स्पेस बिटवीन द एटम्स या क्यूब, कुछ भी बोलो, यूनिट सेल में जो भी एम्प्टी स्पेस है उसको वायर्स बोलते हैं, या दो बॉल के बीच में जो बहुत ही स्मॉल माइनूट एम्प्टी स्पेस होता है. वायर्स दो तरह के होते हैं, टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल. क्या होता है अभी क्लियर करते हैं. Thus, two dimensional packing of atoms results in two types of packing, square close packing and hexagonal close packing. In reality, all structures that we see are in 3D. Let's see how the three-dimensional arrangement of atoms build up from these two types. देखो ये कह रहा है कि वास्तव में कोई भी 2D में एग्जिस्ट नहीं करता, सब 3D में रहते हैं. नेचर में सब कुछ क्या 3D, 4D सब जो भी पॉसिबल है. 2D में समझाने की अंडरस्टैंडिंग्स के लिए कि कैसा अरेंजमेंट होता है, सिंपल से शुरू करेगा कॉम्प्लेक्स फिर बढ़ेगा. सबसे सिंपलेस्ट क्या था, 1D, उसमें बताया कि कोऑर्डिनेशन 2 होगा, फिर उसके ऊपर अलग एक एक लेयर और रखता चला गया, तो क्या हो गया 2D. 2D में 2 टाइप्स होते हो गए, एक स्क्वायर क्लोज पैकिंग हो गया, दूसरा हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग हो गया. स्क्वायर क्लोज पैकिंग में आपके कोऑर्डिनेशन नंबर कितने हो गए, 4. हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में आपके कोऑर्डिनेशन नंबर कितने हो गए, 6. हेक्सागोनल लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है. अब इसका 3D लुक लाइक कैसा होगा ये हम लोग देखेंगे. टाइप्स ऑफ 2D पैकिंग, ठीक है, अब 3D की में हम लोग आगे आते हैं. पैकिंग ऑफ एटम्स इन 3D. 3D structures can be packed with the help of any one of the following: two-dimensional square close packed layers or two-dimensional hexagonal close packed layers. Imagine a layer of square close packed structure being placed on a square close packed two-dimensional structure such that all the atoms of the second layer are exactly over the atoms of the first layer. Such a placement
would create a regular three-dimensional simple cubic lattice. In such an arrangement, the atoms in both layers are aligned both horizontally and vertically. Since the arrangement of atoms in first layer is called type A, and the second layer has a similar arrangement, such a packing is called an AAA packing. Alpha polonium is an example of simple cubic lattice. A second type of 3D packing is got when a hexagonal close-packed layer is placed on another layer such that the atoms of the second layer are placed in the depressions of the first layer. Since the atoms in the second layer are aligned differently, so this is called B. The placement of second layer B over the first layer A results in the formation of two types of voids, tetrahedral and octahedral. Tetrahedral voids are formed between three atoms of a single layer and one atom above or below it. An octahedral void is formed by six atoms arranged in the form of two triangles in opposite direction without overlapping. Now, the third layer can be placed either by covering the tetrahedral voids or the octahedral voids of the second layer. When the atoms of the third layer occupy the tetrahedral voids, they are aligned exactly similar to the first layer. Being identical to the first layer, which is called type A, this layer is also called as type A. If there are many such layers, all arranged in a similar alternating pattern, the structure would show an ABAB arrangement, and the structure would be a hexagonal close-packed structure. Zinc is an example of a hexagonal close-packed structure. When the atoms of the third layer occupy the octahedral hole, the atoms are not aligned with any atoms of the lower layers. Being different from the lower layers, this third layer is called type C, and this arrangement is known as the ABC-ABC arrangement. The structure formed is called cubic close-packed. Aluminium is an example of cubic close-packed structure. In this way, the close packing of atoms with 2D hexagonal close pack layers results in two types of 3D packing structures, cubic close packing and hexagonal close packing. देखो बेटा, इसको मैं एक बार आप लोगों को समझा देता हूँ, ठीक है? ये आपका arrangement है, two dimensional है, यहाँ पे क्या है? Square close packing है, ये तो square है, ये hexagon, hexagonal close packing with two types होते हैं. इसको डिस्कस करते हैं। पहले स्क्वायर में क्या होगा? इसका कोऑर्डिनेट नंबर 4 होगा, इसका कोऑर्डिनेट नंबर 6 होगा। ये क्या होगा? ABAB टाइप होगा। टू डिफरेंट टाइप ऑफ लेयर है और इसमें ए टाइप होगा क्योंकि एक ही टाइप के क्या है? लेयर्स है, ठीक है? यहां की बात करें तो यहां पे ध्यान दो, दो तरीके हैं, ठीक है? इसको बोलते हैं ABAB टाइप, ये तो हेक्सागोन ही हुआ, 3D अरेंजमेंट्स है। लेकिन इसको देखो कि यहां ABC ABC है, इसको क्यूबिक क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं, ठीक है? क्योंकि यहां पे देखो एक स्काई बॉल, पिंक बॉल एंड ब्लू बॉल्स हैं, येलो बॉल्स हैं, तीनों अलग अलग पोजीशन है। एक कलर मतलब नहीं, यहाँ पे पोजीशन से मतलब है क्योंकि पोजीशन थोड़ी सी स्लाइटली डिफरेंट है और इसी तरह से इसका बनाते चले जाएंगे तो क्यूबिक क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर बन जाएगा, इसलिए इसको बोलते हैं सी सी पी, ठीक है? और इसको बोलते हैं एच सी पी, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, ठीक है? अभी हम लोग इस वीडियो लेक्चर पूरा करके स्लाइड में स्क्वायर में क्या करेंगे, डिटेल से डिस्कस करेंगे। वहां पे भी आप लोगों को अभी नहीं समझ में आ रहा तो अभी राइट नाउ आस्क क्वेश्चन कर सकते हो, वरना हम इसको कंप्लीट करके आगे बढ़ते हैं। समरी एक बार देखो, ये देखो यही समरी की मैं बात कर रहा था कि 1D क्लोज पैकिंग था, 1 डायमेंशनल क्लोज पैकिंग यहां पर है, फिर 2 डायमेंशनल हुआ, 2 डायमेंशनल में 2 टाइप्स हो गए आपके, क्या हो गया 2D hexagonal close packing, फिर 2D square close packing, 2D square close packing आपका किसमें कन्वर्ट हो गया,
AA, CD, simple cubic lattice, ये इसको AA type बोल दिए, इसको बोल दिए 3D simple cubic lattice. लेकिन hexagon के two types हो गए, एक को AB, ABC, ABC बोल दिए और एक को AB, AB बोल दिए. नीचे वाला ये क्या ABC, ABC है, इसको cubic closed packing बोल दिए और AB, AB को क्या बोल दिए, hexagon closed packing बोल दिए. ये one dimensional layer, ये two dimensional layer, ये कौन सा dimensional layer हो गया, three dimensional layer. ठीक है, अब इसी को हम लोग स्लाइड से देखते हैं कि कोई बात कोई पॉइंट ऐसा हो जो स्लाइड में छूट गया हो लेकिन यहाँ पर दिया हो. ठीक है, उसको भी हम कवर करते हैं. वेट काफी टाइम लग रहा है इसको, नेटवर्क काफी स्लो रहता है. द सॉलिड स्फीयर क्लोज्ड पैक्ड स्ट्रक्चर हम लोग डिस्कस कर रहे थे. ठीक है, आप लोग को आवाज क्लियर है ना? चैट में क्वेश्चन है, इंटरनेट नहीं चल रहा है क्या सर? स्लो है बेटा. ठीक है, इंटरनेट चिंता मत करो, स्लो है, खुल गया है. कोई क्वेश्चन है तो पूछो, नहीं तो हम इसको समझाना स्टार्ट करते हैं. क्लोज पैकिंग ऑफ कांस्टेंट पार्टिकल ऑफ सॉलिड इन 1 2 3 डायमेंशनल वीडियो में देखा, और द मीनिंग ऑफ कोऑर्डिनेशन. कोऑर्डिनेशन में समझा रहा हूं कि कोई क्लोज अटैच जो एटम होते हैं डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होते हैं, वो उसके जितने एटम्स होते हैं वही कोऑर्डिनेशन नंबर होता है. ठीक है, अब ये देखो क्या भाई, अरेंजमेंट ऑफ सॉलिड्स है. ठीक है, कांस्टेंट पार्टिकल्स एटम्स आयन मॉलिक्यूल्स अब सॉलिड्स आर क्लोजली पैक्ड इन थ्री डायमेंशनल, हमेशा थ्री डायमेंशनल में अरेंजमेंट रहते हैं. द पैकिंग इन सच दैट इट ऑक्यूपाइज मैक्सिमम अवेलेबल स्पेस. मैक्सिमम अवेलेबल स्पेस को क्या करना चाहते हैं, ऑक्यूपाई करना चाहते हैं, एंड लिविंग मिनिमम वैकेंट स्पेस, और मिनिमम वैकेंट स्पेस को छोड़ते हैं. थस द अरेंजमेंट लीड टू मैक्सिमम डेंसिटी एंड ग्रेटर स्टेबिलिटी. इस तरह से अरेंजमेंट ऐसा रहता है कि वैकेंट स्पेस मिनिमम हो और ज्यादा ज्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करे, जिससे कि डेंसिटी ज्यादा हो और जिसकी वजह से क्या हो, सॉलिड की स्टेबिलिटी ज्यादा हो. ठीक है, अब ये वन डायमेंशनल की बात कर रहे हैं, तो वन डायमेंशनल मैंने बताया कि इसमें क्या होगा, वन डायमेंशनल में एक लाइन में आप एटम्स को रखोगे और इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, टू होगा. टू अंडरस्टैंड द अरेंजमेंट ऑफ पार्टिकल बेटर वी नीड टू लुक एट हाउ द स्ट्रक्चर इज बिल्ट इन वन टू एंड थ्री डायमेंशन. हमको वन टू थ्री स्टेप बाई स्टेप जाना होगा, डायरेक्ट थ्री डायमेंशन की बात हम नहीं करेंगे. पहले वन डायमेंशन समझेंगे क्या है, फिर टू, फिर थ्री. तो वन डायमेंशनल क्या है, सिंगल लाइन है वन डायमेंशनल. देयर इज ओनली वन वे टू अरेंज द एटम इन वन डायमेंशनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर, दैट इज अरेंजमेंट ऑफ एटम इन अ लीनियर रो वेयर ईच एटम इज इन कॉन्टेक्ट विद टू एटम्स वन ऑन ईच साइड. दो एटम्स है इसलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो गया, दो हो गया. ठीक है, इसके बाद है द कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ अ गिवन एटम इज अ गुड इंडिकेटर ऑफ द काइंड ऑफ पैकिंग सीन इन स्ट्रक्चर. कोऑर्डिनेशन को बताता है कि कितना आपका पैकिंग स्ट्रक्चर्स है. ठीक है, किस तरह का पैकिंग है. कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ अ गिवन एटम इज द नंबर ऑफ एटम व्हिच आर इन कॉन्टेक्ट विथ ईच. ये बताता है नंबर ऑफ एटम्स जो उसके कॉन्टेक्ट में होते हैं. The coordination number of the atom involved in one dimensional closed packing is 2. आप देख सकते हो ये और ये रेड कलर की जो बाउंड्री हुई है, ये बता रहा है कि इसका coordination number है. ठीक है, and ठीक है, अब closed packing structure 2 dimensional में आ जाओ. 2 dimensional दो types होते हैं बेटा, square closed packing and hexagonal closed packing. square में देखो कि एक का चार एटम से अटैचमेंट है तो कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है उसका, इसका चार. लेकिन हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग का कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, सिक्स है. क्लोज पैकिंग इन टू डायमेंशनल इज ऑब्टेन्ड बाय स्टैकिंग वन स्टैकिंग मोर रो ऑफ क्लोज पैक स्फीयर ऑन वन डायमेंशनल क्लोज पैक लेयर्स. ठीक है, वन डायमेंशनल के ऊपर ही हम टू डायमेंशनल का स्ट्रक्चर बनाते हैं. इसको मैंने क्या बताया था, ये ए टाइप है और ये क्या है, ए बी, ए बी टाइप है, क्योंकि ये अलग है और ये अलग है. पहला रो और दूसरा रो एक जैसा नहीं है,
लेकिन पहला रो और तीसरा रो क्या है, एक जैसा है, इसलिए इसका नाम ए है, इसका नाम बी और इसका नाम ए, इसको बोलते ए बी, ए बी टाइप, ऊपर से फिर से बी टाइप का लेयर हो जाएगा। क्लियर? स्क्वायर क्लोज पैकिंग के बाद देखो लिख दिया है ए टाइप है, हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट है और ये क्या वर्टिकल अलाइनमेंट है। व्हेन द एटम ऑफ द सेकंड रो आर प्लेस्ड डायरेक्टली अबव द फर्स्ट रो सच दैट द एटम्स आर अलाइंड हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली द अरेंजमेंट इज कॉल्ड स्क्वायर क्लोज पैकिंग। सो इफ द फर्स्ट रो इज कॉल्ड ए ऑल द सब्सिक्वेंट रो कुड आल्सो बी कॉल्ड ए एज दे हैव अ सिमिलर अलाइनमेंट एंड अरेंजमेंट। इसके पास सिमिलर अलाइनमेंट है और अरेंजमेंट है। दिस इज आल्सो कॉल्ड ए ट्रिपल ए टाइप ऑफ अरेंजमेंट। इसको ट्रिपल ए टाइप अरेंजमेंट होने को इसका कोऑर्डिनेशन हमेशा 4 होता है, इस बात का हमेशा ध्यान रखना है। हेक्सागोन क्लोज पैकिंग की बात करोगे तो व्हेन द एटम्स ऑफ द सेकंड रो आर प्लेस्ड इन अ मैनर सच दैट दे ऑक्युपाई द डिस्पर्शन ऑफ द फर्स्ट रो द अरेंजमेंट इज कॉल्ड द हेक्सागोन क्लोज पैकिंग। अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं, हेक्सागोन क्लोज पैकिंग बोलते हैं। दैट द सेकंड रो इज डिफरेंट फ्रॉम द फर्स्ट रो ए सो इट इज कॉल्ड बी। द थर्ड रो इज सिमिलर टू द फर्स्ट so it is again called A. It is also called AB AB type of arrangement. ये देख सकते हो ये A है, ये B है, ये A B A यानी AB AB type of arrangements. इसका coordination number कितना हो गया 6. ठीक है, अब coordination number देख लो इसका 4 है, इसका 6 है। इसमें मैंने पहले ही बता दिया, इसमें कुछ समझने वाली बात ही नहीं। आप देख सकते हो direct attachment है। Clear है? इसमें किसी को कोई doubt नहीं होना चाहिए। अब स्क्वायर क्लोज पैकिंग हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में कुछ डिफरेंस देख लो। अरेंजमेंट क्या होता है, लूजली लेस क्लोजली पैक्ड है। इसमें देखो एटम्स मिस स्पेस ज्यादा हैं, वाइड्स ज्यादा हैं, तो लेस क्लोजली पैक्ड है। लेकिन ये मोर इफिशियंट लेस ऑक्युपाइड स्पेस, ये क्या इफिशियंटली पैक्ड स्ट्रक्चर। स्पेस ऑक्युपेंसी की 52.4% है, मतलब 52.4% एटम द्वारा ऑक्युपाइड रहता है, बाकी एम्प्टी स्पेस है जगह जगह। लेकिन यहाँ पे 60.4% स्पेस इज ऑक्युपाइड है, बाकी क्या है एम्प्टी स्पेस है। कोऑर्डिनेशन नंबर की बात करोगे तो 4 है और ए टाइप अरेंजमेंट है, इसकी 6 है और इसको ए बी ए बी टाइप ऑफ अरेंजमेंट कहते हैं। तो ये डिफरेंस का सिंपल सा टेबल बन गया कंपेयर पर्पस से। इसके बाद थ्री डी क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर है। अब थ्री डी में क्या होगा, इसको ए तो बोलेंगे ही। अब यहाँ पे देखो एक सिंपल सा क्यूब छोटा सा बन रहा है, इसको सिंपल क्यूबिक लैटिस बोलते हैं। ठीक है, इसे बोलते हैं यूनिट सेल। ये पूरा का पूरा अगर ये आपका लैटिस है, ये आपका क्या हो गया, एक यूनिट सेल हो गया, ऐसे समझो। टू एक्सटेंड द बिल्डिंग अप ऑफ द स्क्वायर क्लोज पैकिंग टू द थ्री डायमेंशनल द सेकंड लेयर इज प्लेस सच दैट द स्पेयर्स आर हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली अलाइंड विद लोअर लेयर। मोर लेयर प्लेस्ड इन दिस फैशन रिजल्ट इन ट्रिपल ए टाइप पैकिंग और सिंपल क्यूबिक क्लोज पैकिंग। ठीक है, अब हेक्सागोन की बात करो तो क्या है, पैकिंग ऑफ सेकेंड लेयर ओवर द फर्स्ट लेयर। ठीक है, द एम्प्टी स्पेस फाउंड इन अ लेयर ए कॉल्ड वायर्स। जो एम्प्टी स्पेस होगा उसको वायर्स बोलते हैं। वन सेट इज मार्क एट एक्स एंड अदर इज वाई। इधर देखो इसको एक्स बोल रहे हैं, इसको क्या बोल रहे हैं वाई बोल रहे हैं। दीज वायर्स आर सिमिलर एक्सेप्ट फ्रॉम देयर पोजिशन। ये वायर्स क्या है, एक दूसरे के सिमिलर हैं, बस उनकी पोजिशन अलग अलग है। When sphere of the second layer are placed on the wired Y and X remains unoccupied. यदि इनके ऊपर हम बॉल भी रखेंगे, मतलब आप ऐसे समझो, यदि इनके ऊपर हम एक नेक्स्ट बॉल रखेंगे तो भी स्पेस तो अनऑक्युपाइड रहेगा। देखो ये 3 बॉल है बेटा, इसके ऊपर हम ये फोर्थ बॉल रखेंगे, ये 4 हो गए तो मतलब क्या होता है टेट्रा। 4 मीन्स टेट्रा, इसको बोलेंगे टेट्राहेड्रल वायर्स। इस एक्स को क्या बोलेंगे टेट्राहेड्रल वायर्स। उसी तरह से वाई भी मेरा टेट्राहेड्रल वायर्स है, बस डायरेक्शन अलग अलग है, क्योंकि स्पेस जो है अनऑक्युपाइड ही रहेगा, भले ऊपर से हम कोई एक और स्पेयर रखेंगे कि स्पेस फिलअप नहीं हो पाएगा। इतना क्लियर है, इसलिए इसको टेट्राहेड्रल वायर्स बोल रहे हैं। ऑक्टाहेड्रल वायर्स क्या होता है अभी क्लियर करता हूँ। थ्री डी क्लोज पैकिंग इज ऑब्टेन्ड बाय प्लेसिंग द सेकेंड लेयर ओवर द फर्स्ट लेयर एंड देन प्लेसिंग थर्ड लेयर ओवर द सेकेंड लेयर। ठीक है, और भी लेयर रख रहे हैं यहाँ पे, जो ये वाला होल है ये आपका क्या है ऑक्टाहेड्रल वायर्स। ठीक है, ऑक्टाहेड्रल वायर्स कैसे है, यहाँ पे एक्चुअल में हो क्या रहा है 6 एटम इन्वॉल्व है। देखो यहाँ पे ध्यान से, एक एटम ये है, एक एटम ये है और एक एटम ये है, 3 एटम ऐसे हैं और बाकी के हम इसका कलर बदल लेते हैं। रुक जाओ,
इसका कलर हम लाइट कलर ले लेते हैं। अब बाकी हम क्या करेंगे, अब इसका उल्टा एक बॉल रखेंगे। कैसे रखेंगे, ये तीन एटम है, तीन एटम इसके ऊपर रखेंगे, लेकिन इसका डायरेक्शन क्या रहेगा, अलग अलग रहेगा। एक एटम ये है, एक एटम ये है और एक एटम ये है, ठीक है। इधर दो है, इधर एक है, और इसमें रेड वाले में इधर दो, इधर एक। इन तीन छह बॉल के बीच में जो स्पेस बनेगा उसको ऑक्टाहेड्रल बैट बोलते हैं। जैसे कि ऑक्टाहेड्रल में क्या होता है, ऑक्टा में से आठ होता है, लेकिन यहाँ पे सिक्स एटम इन्वॉल्व होता है ऑक्टाहेड्रल वायर्स को क्रिएट करने के लिए। और इसमें क्या होता है, टेट्राहेड्रल वायर से ज्यादा स्पेस होता है। ये समझो कि टू टेट्राहेड्रल वायर्स को हम मिला देंगे, एक ऑक्टाहेड्रल वायर्स बनता है। टू टेट्राहेड्रल वायर्स को यदि हम मिला देंगे, एक ऑक्टाहेड्रल वायर्स बनेगा। और नंबर ऑफ, जो आगे आप देखोगे, नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स इज इक्वल टू मल्टीप्लाई नंबर ऑफ, टू मल्टीप्लाई नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर्स, ये एक फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये डायग्राम जो मैं समझा जाता है यहाँ पे ज्यादा क्लियर है। देखो टेट्राहेड्रल वायर्स, ये रेड बॉल्स आप देख रहे हो, तीन बॉल है और एक व्हाइट बॉल है, और बीच में जो स्पेस है टेट्राहेड्रल वायर्स है। चार बॉल के बीच में जो स्पेस है वो क्या हो गया, टेट्राहेड्रल वायर्स। अबव द प्लेन है ये, ए वायर दैट इज फॉर्म बिटवीन थ्री एटम्स ऑफ अ सिंगल लेयर एंड वन एटम फ्रॉम अ लेयर अबव और बिलो एज इन द केस ऑफ अ टेट्राहेड्रॉन इज कॉल्ड टेट्राहेड्रल वायर्स। तो टेट्राहेड्रल वायर्स आपको इतनी क्लियर समझ में आ गया। ऑक्टाहेड्रल वायर्स के बाद जो थ्री रेड बॉल्स दिख रहे हैं और आपके थ्री व्हाइट बॉल दिख रहे हैं, इन थ्री थ्री सिक्स के बीच में जो ये हल्का सा ये होल है उसको मैंने दे बोल दिया ऑक्टाहेड्रल वायर्स। व्हेन द ट्रायंगुलर शेप्ड वायर्स ऑफ द सेकंड लेयर आर अबव द अनऑक्युपाइड ट्रायंगल वायर ऑफ द फर्स्ट लेयर, नीचे रेड वाला फर्स्ट लेयर, ऊपर वाला क्या है, सेकंड लेयर है, ठीक है। एन ऑक्टाहेड्रॉन इज ऑब्टेन्ड, द वायर बिटवीन दिस सिक्स स्पेयर ऑफ द एटम इज कॉल्ड ऑक्टाहेड्रल वायर्स। अब यहां देखो फार्मूला बेसिक है, नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर्स इज इक्वल टू n, तो नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स इज इक्वल टू 2n, वेयर n इज द नंबर ऑफ क्लोज पैक स्पेयर्स। n क्या है, नंबर ऑफ क्लोज पैक स्पेयर्स, मतलब क्या होता है, उस पूरे स्ट्रक्चर में कितने एटम्स हैं, स्पेयर हैं, गोले गोले, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्लेसिंग थर्ड लेयर ओवर द सेकेंड लेयर। सेकेंड लेयर रेडी हो गया, अब थर्ड लेयर रखने की बात करते हैं। तो एक टेट्राहेड्रल वायर्स बनेगा, एक ऑक्टाहेड्रल वायर्स बनेगा, ठीक है। इसमें देखो ए बी सी तीन टाइप लेयर है, ए बी और ये तीसरा जो रेड वाला बॉल है अलग है, उसी है, लेकिन यहाँ पे ए है बी और ए है, मतलब यहाँ पे ए बी भी टाइप है, यहाँ पे ए बी सी भी सी टाइप है, ठीक है। इसमें ऑक्टाहेड्रल वायर्स ज्यादा हैं और इसमें टेट्राहेड्रल वायर्स ज्यादा हैं। इसका स्ट्रक्चर कुछ अजीब है, यहाँ से ज्यादा क्लियर होगा। ये देखो ये हेक्सागोन क्लोज पैक स्ट्रक्चर क्यों वाला, भाई सेंटर में जो रेड वाला बॉल है बेटा, ये छह एटम से घिरा हुआ है, यहाँ भी ये छह एटम से घिरा हुआ है, ठीक है। और ये थोड़ा सा अलग है, यहाँ पे तीन ही एटम है जो सेंटर में क्लोजली पैक्ड है, ये एक तरह का हेक्सागोन है, इसको एबीएबी क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर बोलते हैं। इफ द स्पेयर ऑफ द थर्ड लेयर आर प्लेस्ड ओवर द टेट्राहेड्रल वायर्स ऑफ द सेकेंड लेयर एंड द स्पेयर ऑफ द थर्ड लेयर आर कंप्लीटली अलाइंड विद द फर्स्ट लेयर, देन वी गेट रिपीटिंग एबीएबी पैटर्न। फर्स्ट लेयर थर्ड लेयर के सेम है, अलाइंड है, और यहाँ पे सेकेंड लेयर फोर्थ लेयर के सेम है, अलाइन है। और इस सेकेंड लेयर में थ्री बॉल्स हैं, बाकी फर्स्ट लेयर में कितने, सेवन बॉल्स हैं, वन बॉल सराउंडेड विद सिक्स बॉल्स। दिस थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर इज कॉल्ड हेक्सागोन क्लोज पैक स्ट्रक्चर, ठीक है। मैग्नीशियम एंड जिंक हैव दिस स्ट्रक्चर, मैग्नीशियम और जिंक के कैसे स्ट्रक्चर होते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर होते हैं। क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर की बात करोगे, सीसीपी या एफसीसी बोलते हैं, एफसीसी बोलते हैं मतलब फेस सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर बोलते हैं, लेकिन एक्चुअल में इसका दूसरा नाम क्या है, क्यूबिक क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर सीसीपी। इसमें मैंने बताया था एबीसी एबीसी टाइप स्ट्रक्चर रहता है। कैसे, देखो ये ए है, एक एटम है, बी में ट्रायंगुलर में आपके देख सकते हो थ्री थ्री सिक्स एटम्स हैं, सी में भी सिक्स एटम है, लेकिन उसका डायरेक्शन अलग है, डायरेक्शन थोड़ा सा अलग है, इसमें इधर है, इसमें इस तरफ का डायरेक्शन है, और ये है। जैसे कुछ सटा के रखोगे देखोगे एक ध्यान से एक आपका क्यूब बन रहा है, क्यूब बन रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं क्यूबिक क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर। इफ द स्पेयर ऑफ द थर्ड लेयर आर प्लेस्ड ओवर द ऑक्टाहेड्रल वायर सच दैट दे आर नॉट इन अलाइंड विद द फर्स्ट और सेकेंड लेयर, देन वी गेट अ न्यू लेयर सी। इफ यू एड अ फोर्थ लेयर एंड अलाइन इट विद फर्स्ट रो, वी गेट अ रिपीटिंग एबीसी एबीसी पैटर्न। दिस थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर इज कॉल्ड क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर, जिसको बोलते हैं सीसीपी और एफसीपी बोलते हैं। सिल्वर और कॉपर क्या है, इसके एग्जाम्पल है,
सर वीडियो नहीं दिख रहा है, साक्षी वीडियो नहीं दिख रहा है तो हो सकता है नेटवर्क प्रॉब्लम हो। मैं एक बार ऐसा करता हूँ, पॉज करता हूँ फिर रिज्यूम करता हूँ। आप लोग को दिख रहा है पिंकी? यस सर दिख रहा है। अच्छा किसी ने मैसेज किया नहीं दिख रहा है, ठीक है। कोई क्वेश्चन पूछना है आप लोगों को यहाँ पे? चलो नहीं पूछना है आप लोगों को। अब कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ क्लोज पैकिंग इन थ्री डायमेंशनल इज 12, कोऑर्डिनेशन नंबर 12 है। यहाँ पे ए देखो 3 एटम, सी देखो 3 एटम, बी में 6 एटम, ए में 3 एटम, यानी ए बी टाइप स्ट्रक्चर, लेकिन यहाँ पे ए बी सी टाइप स्ट्रक्चर है। ए 3 है, बी 6 है, सी क्या है 3 है, लेकिन जो सी आप देख रहे हो बेटा और ए देख रहे हो दोनों में कुछ डिफरेंस है कि नहीं? ए में सिंगल बॉल इस साइड में है और सी में सिंगल बॉल इस डायरेक्शन में है और बी में सिंगल बॉल बोल रहे हैं इस साइड में। एक मिनट मैं पेन यूज करूँ। इसका डायरेक्शन देखो इधर की ओर है, ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं। इसका डायरेक्शन इधर की तरफ, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि ए और सी अलग अलग हैं, ए और सी अलग अलग हैं, जबकि हम यहाँ देखें ये ए और ये ए एक ही तरफ डायरेक्शन है इनका। नंबर ऑफ बॉल्स भले 3 हैं, लेकिन इनका डायरेक्शन क्या है, एक ही तरफ है। ये क्या हो गया आपका सेम डायरेक्शन, तो सेम अलाइनमेंट, यानी इसको भी ए बोल दिया, इसको भी ए बोल दिया, लेकिन ये ए है, नंबर ऑफ आइटम सी के बराबर है, लेकिन डायरेक्शन क्या बेटा अलग है, इसलिए उसको ए बी सी बी सी बोल दिया। और ये क्या बनाता है मेरा, सी सी पी बनाएगा, या एफ सी पी बोलते हैं, क्यूबिक क्लोज पैक्ड, या एफ सी पी मतलब फेस सेंटर्ड पैक्ड स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं एच सी पी, हेक्सागोनल क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर। क्लियर? अब आगे आते हैं। अब ये क्या है आपका वन डायमेंशनल, देखो टू डायमेंशनल में स्क्वायर क्लोज पैकिंग हुआ, टू डायमेंशनल में हेक्सागोनल हुआ, हेक्सागोनल में एबीसी बीसी हुआ, एबीबी हुआ, एबीबी हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग बनाया, एबीसी बीसी क्यूबिक, इसको सीसीपी बनाया, क्यूबिक लैटिस क्लोज पैकिंग स्ट्रक्चर। जबकि ये वाला क्या है, एससीपी है, जिसको एसएससी भी बोलेंगे, सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है ये एससीसी। तो क्विक रिकैप है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर कैन बी बिल्ट बाई पैकिंग पार्किंग इन टू डायमेंशनल लेयर्स एंड देन स्टैकिंग दिस लेयर्स अबव ईच अदर टू ऑब्टेन द क्लोज पैक स्ट्रक्चर। टू डायमेंशनल के ऊपर लेयर रखते चले जाओगे तो आपका थ्री डायमेंशनल बन जाएगा। क्लोज पैकिंग इन टू डायमेंशनल कैन बी ऑफ टू टाइप्स, स्क्वायर क्लोज पैकिंग, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। बोथ ऑफ दिस पैकिंग इंश्योर यूटिलाइजेशन ऑफ 74% ऑफ स्पेस, सबसे ज्यादा ऑक्यूपेंसी इनका 74% ही होता है, 74 समथिंग, इससे ज्यादा नहीं होता बल्कि इससे कम ही होता है। स्क्वायर क्लोज पैकिंग की बात नहीं करते, हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग की बात करें हम, इसका 74% होता है, स्क्वायर नहीं सीसीपी का होता है 74% और एससीपी का, एससीपी का नहीं होता, इसका 52% होता है, अभी हम बताएंगे, ठीक है। बोथ ऑफ दिस पैकिंग इंश्योर यूटिलाइजेशन 74% ऑफ स्पेस, कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ एससीपी एंड सीसीपी इज 12। ये कोऑर्डिनेशन में दिखाया था कैसे 12 है, कोऑर्डिनेशन आप लोग बताया था ना कैसे 12 है, ये देखो 3 + 6 + 3 = 12। कैसे भाई, किस एटम की बात कर रहा है 12 है, कोऑर्डिनेशन में मैक्सिमम पॉसिबिलिटी की बात करते हैं। ये जो सेंटर में एटम दिख रहा है ना, ये इसकी बात कर रहा है, इसकी बात कर रहा है। ये देखो अपने बगल में 1 2 3 4 5 6 एटम जुड़ा है, और ऊपर के 3 एटम से भी जुड़ा है, और नीचे के 3 एटम से भी जुड़ा है, यानी 3 + 6 + 3 कितने हो जाएंगे 12। सेम कंडीशन यहाँ भी है, यानी कोऑर्डिनेशन नंबर एससीपी का बोलो या एससीसीपी का बोलो कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा। क्लियर है? हाँ बोलो, क्यों रिकैप में चल रहे थे, तो कोऑर्डिनेशन नंबर तो 12 हो गया। नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर्स इज इक्वल टू द नंबर ऑफ क्लोज पैक्ड पार्टिकल्स एंड ऑक्टाहेड्रल वायर्स की संख्या उस स्फीयर में उस क्यूब में जितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे उसी के बराबर होगा। क्लोज पैक्ड पार्टिकल्स कितने एटम आर क्लोज पैक्ड हैं उतने ही ऑक्टाहेड्रल वायर्स बनते हैं। अभी कैसे बनते हैं जब हम पैकिंग एफिशिएंसी पढ़ाएंगे आगे वाले नेक्स्ट क्लास में तो आपको ज्यादा अच्छा समझ में आएगा। नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स इज ट्वाइस एज द नंबर ऑफ क्लोज पैक्ड पार्टिकल्स 12। मतलब ऐसा समझो जितने नंबर ऑफ पार्टिकल होंगे उतने नंबर ऑफ ऑक्टाहेड्रल वायर्स होंगे और उसका डबल्स होगा नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स।
number of tetrahedral wires is double to the number of octahedral wires as well as number of particle in that cube. यूनिट सेल या लैटिस क्रिस्टल जो भी बोल, ठीक है। अभी क्या भाई आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, क्रिएटिंग एंड एनालाइज स्ट्रक्चर द फॉलोइंग एक्टिविटी कैन बी कंडक्ट इन ग्रुप। अच्छा ये प्रोजेक्ट टाइप का वर्क है, जब आप लोगों को हम प्रोजेक्ट टॉपिक बताएंगे तो इस तरह में प्रोजेक्ट आप लोगों को हम दे देंगे, ठीक है। ये आप लोगों का स्लाइड्स हो गया। अब आप लोग क्विज, हाँ क्विज करा देते हैं, क्विज करा के लेक्चर क्लोज करते हैं। क्विज में देखो पहला क्वेश्चन पढ़ो, एलिमेंट एक्स एंड वाई क्रिस्टलाइज इन सीसीपी स्ट्रक्चर। सीसीपी भी पढ़े हो, एटम्स ऑफ एक्स मेक अप सीसीपी एंड एटम वाई ऑक्युपाई 1/3 ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग रिप्रेजेंट द करेक्ट एम्पिरिकल फार्मूला ऑफ द कंपाउंड। पहले मैं आपको बता दूं जो टेट्राहेड्रल वायर्स होगा सीसीपी में वो कितना होगा। सीसीपी क्या है, क्यूबिक क्लोज पैक स्ट्रक्चर है, ठीक है। और आपका एक्स एलिमेंट क्या बना रहा है, लैटिस पॉइंट है, और ये क्या है टेट्राहेड्रल वायर्स का ऑक्युपाइड कर रहा है, ठीक। तो टेट्राहेड्रल वायर्स ऑक्युपाई कर रहा था, आप लोग उसको सोचो कैसे इस तरह का क्वेश्चन को भी सॉल्व किया आप लोगों ने। तो देखो जो भी एटम सीसीपी पे बनाएगा वो तो चार होगा, फेस सेंटर मैंने आपको दिखाया था, इसको एफसीपी भी बोलते हैं। तो फेस सेंटर मैंने बताया था कि छह एटम फेस पे होते हैं, उनका कंट्रीब्यूशन 3 होता है, कॉर्नर वाले एटम का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, 1 होता है। सर बी होगा, बी एक्स थ्री मे बी, एक्स थ्री नहीं होना चाहिए, एक्स फोर की पॉसिबिलिटी है बेटा, क्योंकि एक्स आपका क्या बना रहा है, लैटिस बना रहा है ना। एक्स एंड वाई क्रिस्टलाइन इन सीसीपी स्ट्रक्चर, एटम ऑफ एलिमेंट एक्स मेक सीसीपी एंड वाई ऑक्युपाई 1/3 ऑफ टेट्राहेड्रल वायर्स। तो यदि ये आपका देखो पॉसिबिलिटीज दो है, या तो एक्स फोर बनाए या तो एक्स टू बनाए। एक्स टू कहीं है, नहीं है, एक्स फोर होना चाहिए, और वाई थ्री डिपेंड ऑन द टेट्राहेड्रल वायर्स। सबमिट करते हैं, दैट्स नॉट करेक्ट, एक्स टू कहीं है, एक्स थ्री नो, वाई थ्री वाई टू एक्स थ्री वाई टू एक्स थ्री वाई टू क्या है, 1/3 ऑफ द टेट्राहेड्रल वायर्स। सीसीपी में टेट्राहेड्रल वायर्स कितने होते हैं, 8। तो टेट्राहेड्रल वायर्स सीसीपी में यदि 8 होगा तो हम क्या करेंगे, 8 बाई 3 करेंगे, 1/3 है 8 बाई 3, और इसमें x तो क्रिस्टल लैटिस बना रहे थे 4 होगा, 8 बाई 3 एंड 4, 8 बाई 3 और 4 को सिंपलीफाई करोगे तो क्या हो जाएगा, ये y to x की सही है वरन 8 by 3 की सॉल्व करते हैं, ये नंबर पे नंबर। इस क्वेश्चन को मैं कल डिटेल्स में स्ट्रक्चर कर दूंगा, इसका न्यूमेरिकल कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अभी हम नेक्स्ट क्यूज लेते हैं, क्यूज लेने में काफी टाइम लग रहा है। क्वेश्चन है एलिमेंट एक्स एंड वाई क्रिस्टलाइन इन सीसीपी स्ट्रक्चर, आप लोग सॉल्व करो, अगर फिर मैं इसका सॉल्यूशन आपको दिखा देता हूं। x एंड y क्रिस्टलाइन इन सीसीपी स्ट्रक्चर, एटम ऑफ एलिमेंट x मेक सीसीपी एंड एटम्स ऑफ y मे ऑक्युपाइड 1/3 ऑफ द टेट्राहेड्रल वायर्स, ठीक है। क्यूब जो सीसीपी, ठीक है, तुम बच्चों से बात करते हैं। आप लोगों को ये मैं क्यूज क्या करूंगा, कल शुरुआत नहीं कराऊंगा, आज जो मैं पढ़ाया आप लोग उसको रिवाइज कर लो एक बार, तो इसको सॉल्व करने में आसानी होगी, ठीक है। और कोई क्वेश्चन आपको किसी को पूछना है, क्वेश्चन पूछ सकता है, नहीं तो हम ट्वीट करें आप लोगों को।